Well, NDTV has uncovered critical lapses on how massive negligence and clear flouting of rules led to the death of over 16 children in Madhya Pradesh after having the cough syrup cold riff. NDTV has now accessed a 2023 letter by the central government's Directorate General of Health Services to all states where it was recommended that the formula used for the cough syrup should not be used in children below the age of 4. Not just that. The other glaring lapses uncovered by NDTV include the usage of a banned formula and no mandatory warnings on the labels. Well, like I mentioned, that NDTV has accessed 2023 order, which clearly used banned formula and there were no mandatory warnings. Let's also now tell you about some shocking syrup revelations. Number one, the syrup contained chlorphramine malate 2 mg. That's what the syrup contained. And the syrup also contained phenralphyle HCl 5 mg. Now, both these components clearly reads that they are banned formula. But apart from that, there were also mandatory warnings on the labels. But all these mandatory warnings were not followed. Now, the Tamil Nadu company still sold this syrup in Madhya Pradesh and there was no quality certification on it. Now, the next factor is that another revelation is the fact that only 0.1% DAG are allowed in syrups. Now, but apart from that, there was 46% of DAG which was added in all these cough syrups. Now, the DAG is an industrial solvent. It is used in antifreeze, paints, brake fluids and plastics, and they are not meant for medicines. Because it's so lethal, despite the warning that only 0.1% should be used, 46% of DAG was added on it. And well, 19 children, that's the number, you heard that right, 19 kids are dead in Madhya Pradesh after they were prescribed this cold riff. Most deaths are in Chindwara. NDTV sent out its reporters across the state to check if this syrup is still available in the market. Take a look. भैया कोल्ड ड्रिंक मिल जाएगी? नहीं भैया, नहीं मिलेगी। क्यों? अवेलेबल ही नहीं है। आप न्यूज़ वगैरह नहीं देखते? नहीं, मुझे नहीं पता कोल्ड ड्रिंक क्यों। भैया वो बैन हो गई। बैन हो गई है? हाँ। अच्छा, तो अब मिल पाएगी? नहीं। पहले रखते थे? पहले भी नहीं रखते, चलती थी नहीं भैया अपने। अच्छा, कहाँ चलती है ये हॉस्पिटल के सामने। अच्छा, पूछ लीजिएगा। तो यहाँ कहीं नहीं मिलेगी? यहाँ कहीं नहीं मिलेगी। भैया कोल्ड ड्रिंक मिल पाएगी? बताएंगे कोल्ड ड्रिंक और एसओडीएस टाइप के जो कफ सिरप है जी, वो क्या विक्रय करते हैं, क्या स्टॉक में है आपके पास? नहीं सर, अपने पास ना विक्रय करते हैं ना अभी स्टॉक में है, हम लोग के पास मंगाते भी हैं। कोल्ड ड्रिंक और एसओडीएस जैसे कफ सिरप है क्या आपके स्टॉक में है? नहीं, ये हमारे स्टॉक में है भी नहीं और कभी आई भी नहीं हमारी दुकान में। अच्छा। और इसका अभी मेरे ख्याल से छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट, एमपी गवर्नमेंट एक एप्लीकेशन में नोटिस जारी किया है कि इसको बेचना नहीं। कोल्ड ड्रिंक और एसओडीएस जो सिरप है, क्या इसके स्टॉक आपके पास उपलब्ध है? नहीं, इसका स्टॉक अपने पास क्या उपलब्ध पहले नहीं। उपलब्ध थे, आप विक्रय करते थे? नहीं, पहले भी इसका स्टॉक अपने पास नहीं था। कफ सिरप भैया, कोल्ड ड्रिंक या मेस्ट्रो, कोल्ड ड्रिंक BS मेस्ट्रो, दोनों सिरप नहीं मिल पाएंगे तो कहाँ मिल जाएगा? सिविल हॉस्पिटल क्या वहाँ तो देखिए आया यार। मेट्रो DS मिल जाएगा कफ सिरप? मेस्ट्रो नहीं मिल पाएगा और कोल्ड ड्रिंक हाँ मिल जाएगा। ये सिरप, ये खांसी सिरप ही मिलेगी तो नहीं।
कहाँ मिल जाएगी? आपके पास नहीं है? ये दवाई मिलेगी अपने पास? नहीं है? कहाँ मिल जाएगी? हाँ जी, चलो भाई साहब, ये दवाई मिलेगी कोल्ड ड्रिंक? नहीं है आपके पास? कहाँ मिल सकती है? पहले आती है सबसे बंद है वो, बाहर मिलती रहेगी कभी वो बहुत 14-15 लड़के मरे हैं बच्चे। हो गई है कोल्ड ड्रिंक। आज की तारीख में आपकी दुकान में क्या है स्थिति? नहीं, इस समय तो नहीं मिल रहा भैया, और जो भी था तो सब ने बोला था DI साहब ने, तो सबको वापस कर दिया गया कि भैया उसको बैन लगा दिया गया, ठीक है ना। अब बिना बच्चों के पर्चे में, यानी डॉक्टर के पर्चे के अलावा हम लोग अब नहीं देते हैं। दुकान में रख रहे हैं? नहीं सर, अभी भी नहीं रख रहे हैं दुकान में। नहीं, वापस कर दिए सर। अब हम लोग ज़्यादातर हमारे पास जब मरीज आते हैं तो हम उनको यही एडवाइस देते हैं कि भाई पहले आप डॉक्टर को दिखाइए, और जब डॉक्टर लिखेगा तब हम देंगे। जो एंटी कोल्ड सिरप है, कफ सिरप है, उसको नहीं देना है बच्चों को, जो छोटे बच्चे हैं 5 साल से जो नीचे हैं, और जो भी गुड्स रखा हुआ है वो कंपनी को वापस किया जाए। भैया कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप है क्या? कौन सा कोल्ड ड्रिंक? नहीं है? नहीं, एक आध पीस हो तो? नहीं भैया, एक भी नहीं। अरे नेस्टो DS का? नहीं मिल पाएगा। बच्चों के लिए होता है ना? हाँ, बच्चों के लिए सर्दी खांसी आपका बैन हो गया, फिर नहीं मिलेगा। कहीं नहीं मिलेगा? नहीं, मुश्किल है भैया। ये कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप है क्या? नहीं सर, यहाँ ना मिलेगा तो बैन हो गया वैसे। अपने यहाँ वैसे भी नहीं चलता। और ये नेस्टो DS? नहीं सर, नहीं यहाँ वैसे भी नहीं चलता। Well, NDTV continues to probe the trail of the killer cough syrup, and my colleague Sushant has sent us this report from Jaipur. Take a look. सेंटर से जो टीम आई है वो लगातार यहाँ पर करीब 7-8 घंटे की पूछताछ के बाद निकली है। गाड़ियों में बैठकर जा रहे हैं और मीडिया से बात करने को तैयार नहीं है। हम लगातार सवाल कर रहे हैं, लेकिन सवाल का जवाब देने को तैयार नहीं है। 12 बजे से ये टीम जो है वो यहाँ पर थी। हम एक बार फिर से कोशिश कर रहे हैं काइसेंस फार्मा की फैक्ट्री के बाहर जांच पूरी होने के बाद ये टीम यहाँ से निकलती हुई। सर, क्या बातचीत हुई है, क्या पूछताछ हुई है? एक सवाल का जवाब दे दीजिए। केवल हाथ जोड़ रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे। सर प्लीज, ये आप देख सकते हैं, ये टीम काइसेंस फार्मा के बाहर ये गाड़ी अभी रवाना होते हुए ये जो टीम आई थी उसके सदस्य, और ये फैक्ट्री आप देखिए। इसी फैक्ट्री में आज सुबह 12 बजे से पूछताछ चल रही थी। करीब 7-8 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद फाइनली ये टीम यहाँ से रवाना हुई है। टीम ने पूरी प्रक्रिया को समझा है कि दवा कैसे बनाई जा रही थी, मानकों पर कितनी वो खरी उतर रही थी, प्रक्रिया क्या है, गुणवत्ता क्या है, और किस तरह से फैक्ट्री के भीतर उन्होंने पूरा इंस्पेक्शन किया है, पूरा रिकॉर्ड खंगाला है और ये जानने समझने की कोशिश की है कि आखिरकार इस दवा जो इस फैक्ट्री में बन रही थी डेस्ट्रोमिथार्फिन, उसके सेवन से बच्चे बीमार कैसे हुए, नहीं हुए, और सवालों के जवाब भी लेने की कोशिश की है। हालांकि मीडिया से बात करते हुए वो अभी केवल हाथ जोड़कर गए हैं, किसी भी सवाल का जवाब उन्होंने नहीं दिया है। कैमरामैन जसराज के साथ सुशांत पारिक, NDTV जयपुर। Well, breaking news coming in. The Federation of All India Medical Association, FIMA, has now demanded action against those licensing banned drugs, and they have further said that the doctors are now being made scapegoats. Further, the top medical body has now demanded action, and now they're also asking perhaps how are banned drug combinations being sold from Madhya Pradesh
to Delhi. And also, the top medical body is also asking as to why did the DGCA license ban drug combination. They are now demanding strict action against the licensing bodies of the central and the state governments, and are also further asking why have the doctors prescribed such combinations only when they are available in the market. They're further saying, the top medical body are further not just demanding action, but they're also saying that doctors are not solely responsible for these deaths. And why were the government doctors not made aware of all these drugs? A short while ago, we told you how the Coldriff cough syrup had multiple combinations which are perhaps banned. Further saying that what did the government do after these drug combinations were banned in 2023? And that's the news coming in that we're tracking here at NDTV, that the top medical body now demands action. And FIMA has clearly said that doctors are not supposed to be solely blamed. For more on this, my colleague Akash has sent us this report from Bhopal. Take a look. मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों के बाद लगातार सख्ती देखने को मिल रही है। ड्रग कंट्रोलर्स की टीम भी लगातार अलग अलग मेडिकल स्टोर्स पर सर्चिंग का काम कर रही है। इस बीच कफ सिरप्स पर जो खासतौर पर बच्चों को दी जाती है, उसको लेकर कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं। पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन, फिनाइलफ्राइन, ये जो कॉम्बिनेशन है, इसको लेकर 2023 का एक आदेश है, जिसको लेकर केंद्र सरकार ने ये पहले ही कहा था 4 साल से छोटे बच्चों को फेनिरामाइन मेलिएट 2 mg और फिनाइलफ्राइन HCl 5 mg वाले सिरप ना दिए जाए। कोल्ड्रिप जैसे सिरप भोपाल में सप्लाई हुई है, आपको आइडिया है कुछ? आप लोगों ने कभी रखा था कोल्ड्रिप? नहीं, ऐसा कुछ नहीं रखा अपन ने। कोल्ड्रिप भोपाल में सप्लाई नहीं हुई, ऐसा कह रहे हैं आप? सर, कोल्ड्रिप आज तक भोपाल में आई नहीं है हमारे हिसाब से। यहाँ इसका कोई स्टॉकिस्ट ही नहीं है। अच्छा। हाँ जी, ये तो हमने अभी जब न्यूज़ में आया, हमारे पास मैसेजेस आए, तो जब पता चला कि कोल्ड्रिप सिरप जो तमिलनाडु चेन्नई कहाँ का है वो ब्रांड, वो सब वो कर रहा है ये। अच्छा, इसके पहले वो कभी नाम भी नहीं सुना था? कभी नाम नहीं सुना सर हमने। एक कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल का और क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन, इस कॉम्बिनेशन के सिरप्स आते हैं अभी? नहीं है सर, इस साइड में के इसके सिरप नहीं है सर। क्या पहले भी इस कॉम्बिनेशन के सिरप आप पहले आते थे, डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते थे तो हम देते थे। अभी तो हमें सख्त काफ़ी निर्देश आए हुए हैं कि हम लोग इसकी सेल अगर है तो आप बिल्कुल 4 साल के बच्चों को हमको देना ही नहीं है ये। अच्छा, हाँ जी, प्रिस्क्रिप्शन हो तब भी नहीं देना है, नहीं देना है। तो 4 साल से कम उम्र के बच्चों को जो सिरप को लेकर केंद्र सरकार की गाइडलाइन है, उसका पालन भी मेडिकल स्टोर्स के संचालक भी करना चाह रहे हैं। जो कॉम्बिनेशन है उसको लेकर अलग अलग तरीके के मत हैं। कुछ दुकानों पर ये है और अभी भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर दी जा रही है, जबकि कुछ दुकानों पर ये नहीं है। भोपाल से कैमरा पर्सन अभिषेक सिंह के साथ आकाश द्विवेदी, NDTV।